गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। फिर आपके समक्ष हाजिर हुए हैं एक और थेरेपी लेकर। आज की मेरी ये जो थेरेपी होगी वो होगी फेफड़ों से संबंधित थेरेपी। फेफड़ों में जमा बलगम को किस हिसाब से दूर किया जा सकता है और सांसों की बीमारी को कैसे दूर किया जा सकता है। फेफड़े जब जाम हो जाते हैं, सांस लेना मुश्किल हो जाती है, तो उससे रिलेटेड पहले तो मैंने हाथों में आपको पॉइंट बताए थे, लेकिन हाथों के साथ साथ पैरों में भी होते हैं। और अगर हाथ और पाँव दोनों को हम लेकर चलते हैं तो फेफड़ों से रिलेटेड हमारी बीमारी हमेशा के लिए दूर हो सकती है। तो ये जो पॉइंट होगा वो इस हिसाब से होगा। अभी आपको लोकेट करवा रहे हैं हम। लोकेट करवा रहे हैं आपको पॉइंट, इस हिसाब से होगा। ये सारा का सारा पोर्शन इस हिसाब से होगा। ये दूसरी उंगली, तीसरी, चौथी, 3 उंगलियों के बीच का ये सिस्टम होता है। यहाँ जैसे आप देख सकते हैं, यहाँ जैसे पूरा का पूरा ये होगा। ये हमारे लंग्स होंगे पाँव में। तो इस हिसाब से जब इसको दबाएंगे किसी तेल के साथ तो फेफड़ों में जितनी भी इन्फेक्शन होगी, बलगम जाम होता है, वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। तो दोनों पाँव में होता है ये सिस्टम। ये इस तरफ भी होगा, यही पोजीशन होगी 3 उंगलियों के बीच का। तो जब इसको हम दबाएंगे कहीं पर अगर दर्द होता है तो उस पॉइंट को ज़्यादा दबाना है और वही ब्लॉकेज होगी। इसके साथ साथ जब इसको ऐसे दबाएंगे तो दबाने के लिए बड़े सारे टूल होते हैं। तो मेरे पास जो टूल हैं वो इस हिसाब से हैं। एक तो ये है, ऐसे आप कर सकते हैं, एक्वाप्रेशर टूल बोला जाता है इसको। नहीं तो इसको ऐसे भी रगड़ सकते हैं। ऐसे भी कर सकते हैं। एक्वाप्रेशर टूल जो होते हैं वो बड़े प्रकार के होते हैं। नहीं तो आप ऐसे भी इसको रगड़ सकते हैं दोनों पाँवों में। तो देख सकते हैं आप, ये पूरा का पूरा पोर्शन जो है लंग्स से रिलेटेड है। फेफड़े जो होंगे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे बिना दवाई खाए। अगर टाइम मिलता है तो इन पॉइंट्स को दबाना बड़ा ज़रूरी हो जाता है। ये दोनों पाँव में होगा तो इस हिसाब से होगा ये। नहीं तो आप दोनों हाथों से ऐसे भी कर सकते हैं। जैसा आपको इजी लगता है आप विशेष प्रकार का इसमें दबाव दे सकते हैं और फेफड़ों से रिलेटेड बीमारी को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। तो पाँव में यहाँ जैसे होगा ये, इन टूल का सहारा लेकर भी बेखूबी आप फेफड़ों की बीमारी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं।